बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज जनरल नॉलेज के नए एपिसोड के साथ हम हाजिर हैं। तो आज का टॉपिक है कि ट्विटर हैज़ चेंज, ट्विटर हैज़ गॉन। ट्विटर अब ट्विटर नहीं रहा। एलॉन मस्क न्यू प्रोजेक्ट एक्स, एलॉन मस्क का नया प्रोजेक्ट लॉन्च हो चुका है जिसका नाम है कि एक्स। आप देख रहे हैं, आप नॉलेज में, मैं हूँ हम देखता। इस वक्त ये ट्रेंड चल रहा है कि इज दिस रियली द एंड ऑफ ट्विटर। क्या ट्विटर जो है वो बंद हो चुका है? ये ट्विटर का आपको ऑफिशियल मनोरंजन नजर आ रहा है। क्या ये बंद हो चुका है या ये खत्म होने जा रहा है? तो इसका आंसर है जी यस। ट्विटर चेंज इट्स लोगो टू एक्स, रिप्लेसिंग द ब्लू बर्ड सिंबल। So Twitter has changed its new logo, replacing the blue bird on its website with an X as part of a broader rebranding effort. On Monday, the social media network's website displayed the company's new logo, a white X on a black background. White X और ब्लैक बैकग्राउंड के साथ ये वाला, ये उनका नया ऑफिशियल लोगो है। ये उनकी कंपनी पे भी इंशान इस वक्त आ चुका है। ये ट्विटर, पहले ट्विटर चल रहा था, ये आपको कुछ वैसे तो बेशुमार हैं, लेकिन मैं चलिए आपको ये दिखा रहा हूँ। लोग कहते हैं कि जी $20 अ मंथ टू कीप माई ब्लू चेक, तो दैट दे शुड पे मी इफ दैट गेट्स इंस्टीट्यूटेड। तो एलन मस्क साहब जो है ना वो उनसे जवाब दे रहे हैं कि वी नीड टू पे द बिल्स समहाउ, ट्विटर कैन नॉट रिलाई इंटायरली ऑन एडवर्टाइजर। आइए नाज़रीन, हम कुछ इंटरनेशनल रिपोर्ट्स भी देखते हैं। ये देखिए, फ्रॉम ट्विटर टू एक्स, एलन मस्क बिगिंस erasing an इंटरनेट ब्रांड। नेक्स्ट चलते हैं जी। नेक्स्ट, एलन मस्क चेंजेस ट्विटर लोगो फ्रॉम ब्लू बर्ड टू एक्स। Twitter has officially changed its logo to X. एलन मस्क को एक्स इतना पसंद है कि उसने अपने बेटे का नाम भी एक्स रखा है। आइए उसके मैं बेटे की तस्वीर दिखाता हूं। नाज़रीन, एलन मस्क इज एंजॉयिंग सम लाइट रीडिंग विद सन लिल एक्स। ये उसका बेटा है जिसका नाम उसने एक्स रखा है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्विटर अब ट्विटर नहीं रहा और ना ही इसकी मशहूर ब्लूबर्ड। हम ये तो नहीं जानते कि एलन मस्क को अपनी एक्स से इतना प्यार क्यों है, मगर हम ये जरूर जानते हैं कि ट्विटर ने एक नया लोगो लॉन्च किया है जिस पर ब्लैक बैकग्राउंड पर आपको एक सफेद एक्स नजर आएगा। वाह वाह, क्या ट्वीट की है। अब आप ट्वीट को भी भूल जाएं, अब आपको एक्सेस करना होगा। एलन मस्क एक एक्सेस नामी सुपर ऐप बनाना चाहते हैं जो कि ट्विटर से मुख्तलिफ होगी और वो कुछ अर्से से इसका जिक्र भी करते आए हैं। ये इंटरेस्टिंग बात है कि एलन मस्क की एक और कंपनी है जिसे स्पेस एक्स कहा जाता है। बात यही खत्म नहीं होती, म्यूजिशियन ग्राइम्स के साथ एलन मस्क के पहले बच्चे का नाम भी एक्स है। तो नाज़रीन, जैसे कि आपने ये देखा कि जी अब नई ऐप आ रही है। क्या है कि जैसे ही नई ऐप आएगी उसकी रिपोर्ट इंशाल्लाह आप खिदमत में पेश करेंगे। तो ऐसे ही खबरें जानने के लिए स्टे ट्यून विद अस, प्लीज सब्सक्राइब द चैनल, और अगर आपको ये पसंद आई है तो इसको लाइक जरूर कीजिएगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज।